मेरा नाम त्रिभुवननाथ साहू, पिता स्वर्गीय छन्नूलाल साहू, ग्राम मोहदी खुर्द, जिला शक्ति, छत्तीसगढ़ का हूँ। मेरे खेती बाड़ी मेरे ऊपर बहुत तांत्रिक प्रयोग किया गया था। मैं खेती करता था, खेती के लास्ट लूने के समय आता था तो मेरे खेती से आवाज़ निकलता था कि तुम लूने के बाद देखना। और आज खेती गुरुदेव के आशीर्वाद से जब मैं 6-10-23 को ब्रह्मपुर गया था तो वहाँ से मेरे को तातकंठ करने के बाद मेरे खेती जो है आज गाँव में फर्स्ट नंबर पर है और हर चीज़ से मेरे को फ़ायदा मिल रहा है। और गुरुजी बताए थे 1000% सत्य था। वो सब सब साल हो गया और वो 100% क्या 1000% सत्य था।